कितनी कितनी की है भाई, कम से कम कीमतें कितनी है, कम से कम कितने वाली है और ज़्यादा? हाँ हाँ, हल्की हल्की रकम मतलब कम से कम कितने की है और ज़्यादा से ज़्यादा कितने की है? कम से कम 1.5 की है। एक एक का तो नहीं पूछ सकते ना अभी, नहीं, क्योंकि कम से बहुत कम ज़्यादा है। 1.5 की, ज़्यादा से ज़्यादा हमने बेची है 5 रुपये की। 5 लाख। चाला कैटल बच्चे का यहाँ का नाम क्या है आपका? जी कैटल, इमरान कैटल फार्म घोट की। अच्छा, इमरान कैटल फार्म की ये जो गोट की, इमरान कैटल फार्म गोट की, जो कि सोराब गोट मंडी में है इस वक्त। इनके पास ये जो जानवर है, इनकी जो कीमतें हैं जो कम से कम है वो 1.5 लाख रुपए है, और जो ज़्यादा से ज़्यादा जानवर की कीमत यहाँ पर इनके पास है वो 5 लाख रुपए है। सारे जानवर माशाल्लाह से बहुत ही खूबसूरत हैं, कलर भी आप देख सकते हैं, इनकी खूबसूरती भी देख सकते हैं और मासूमियत भी देख सकते हैं। खिलाते पिलाते अच्छे हैं। माशाल्लाह। चलिए भाई, इसको हटाना ज़रा मुझे। इसको हो गया, इसको नहीं, इसको